दीर्घ दिन पर राज्य में कमी संक्रमण 1700 तले रही दैनिक पॉजिटिव संख्या 24 घंटे 1648 आक्रांत चिन्हट होती किंतु कोरोना मृत्यु में लगनी ब्रेक पुणी 58 जन जीवन नहीं वायरस एथिरे खोर्धारु सर्वाधिक 19 जन मृतक रही बरगढ़ 7 गंजाम 5 और बलांगीर 4 जन मृतक रही ओडिशा रे कोरोनार स्थिति टेल फेनोमेनन अवस्था रे रही अर्थात संक्रमण कमी की स्थिर अवस्था रे रही गत किछि दिन धरी एही ट्रेंड लागी रही अन्य किछि राज्य रे भी एही स्थिति अछि आशा रही आगो को संक्रमण कमिबो एथिपाई समस्ते कोविड गाइडलाइन को मानिबा को पड़िबो थर्ड वेव आकलन करा जाइछि किंतु आसी नाही आमे वर्तमान सेकंड वेव रे अछु डीएफओ को सह विद्या भारती को अनैतिक संपर्क थिला विद्या को कुकर्म सौम्य निजे देखिथिले बोली संगीन अभियोग आनिछंती तांको मां कहिछंती ए संपर्क रे तांको सौम्य आगरु कहिथिले एथिपई उभयंक मध्ये संपर्क भलो नथिला सेपटे सौम्यंक बापा कहिछंती बहु विद्या रोसे आ डीएफओ को सह मिसि योजनाबद्ध भाबे सौम्यंक हत्या करिछंती अगर आगरु मते जणैबिला मां बागर भांगी जो काहे कि ना तांसे कहूछि बागर भांगी दियो ମୋର ଏଣେ ଗୋଟେ ଅଛି ମୁଁ ହେଉଛି ହାଁ ବାହା ହେଲା ସେ କ'ଣ ଭାଇ ସେଠୁ ଇଏ ଏଠୁ କହିଲା ମୁଁ ଆମେ ଭାଙ୍ଗିବିନି ହଁ ମାଇନି ତୁ ଏଠି ହଁ କହିଲୁ ଆଉ ଯଦି କହିବୁ ତୁ କହ ନା ମୋର ଗୋଟେ ପିଇସି ପଳେଇ ଯାଇଛି ମୋ ବାପ ଚାହିଁବନି ମୋ ମୁଁ ତା ମୁଁ ଚାହୁଁନାହିଁ ମୁଁ କହିମିନି ଏହା କହି ତ ଭଲ ପାଇଯାଇଥିଲା ସେଠୁ ଆଉ ଭାଙ୍ଗିଲା ନାହିଁ ବାହାଘର ହେଲା ଯଦି ବାହାଘର ହଉ ଆମର ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀର ସମ୍ପର୍କ ରହିବ ନାହିଁ ଦେଖା କରିଦେବୁ ମମତା ରାଣୀ ହଁ ମମତା ପଣ୍ଡା ଆଇଆଇସି ସେ କାହିଁକି ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସକୁ ଗୋଟେ ଘଣ୍ଟା ଅଟକାଇଲେ ଆମର ପାରଳା ଫ୍ୟାମିଲିରୁ ବରହମପୁର ମେଡ଼ିକାଲକୁ କିମ୍ବା ସେ ପାଖର ମେଡ଼ିକାଲ ନ ଆଣି କଟକକୁ କାହିଁକି ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସ କଲେ ରାତି 9ରୁ ସକାଳ 5:15 ହେଲା ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଅନଲାଇନ୍ରେ ପଠାଇଲୁ ସେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆମକୁ ଏସିଏଫ୍ ସୌମ୍ୟରଞ୍ଜନଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ମାମଲାରେ ନୂଆ ଖୁଲାସା ସୌମ୍ୟଙ୍କ ବିବାହ ଥିଲା ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ ମ୍ୟାରେଜ୍ ଉଭୟ ବାହା ହୋଇଥିଲେ କିନ୍ତୁ ନଥିଲା ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ସମ୍ପର୍କ ପାର୍ଲାଖେମୁଣ୍ଡି ଏସିଏଫ୍ ସୌମ୍ୟରଞ୍ଜନଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ପଛର ସତ କଣ ତନାଘନା ଚଳାଇଛି ପୋଲିସ ବର୍ଷେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କୌଣସି ସମ୍ପର୍କ ରହିବ ନାହିଁ ବୋଲି ଏଗ୍ରିମେଣ୍ଟ ହୋଇଥିଲା ଏସିଏଫ୍ ସୌମ୍ୟରଞ୍ଜନ ମହାପାତ୍ର ମୃତ୍ୟୁ ମାମଲା ଗରବନ୍ଧ ଥାନା ଆଇଆଇସିଙ୍କୁ ତଦନ୍ତ ପରିସରଭୁକ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ଦାବି କଲେ ସୌମ୍ୟଙ୍କ ବାପା ଓ ଭାଇ ଘଟଣାର ଶୀଘ୍ର ତଦନ୍ତ ଦାବି ପାଇଁ ଡିଜିପିଙ୍କ ନିକଟରେ ଦାବି କରିଛନ୍ତି ଉଭୟ ଘଟଣା ଦିନ କାହିଁକି ଆମ୍ବୁଲାନ୍ସକୁ ଅଧିକ ସମୟ ଅଟକାଗଲା ସେ ନେଇ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠାଇଛନ୍ତି ସୌମ୍ୟଙ୍କ ବାପା ତେବେ ଡିଏଫ୍ଓ ସୌମ୍ୟଙ୍କ ସ୍ତ୍ରୀ ଓ ରୋଷେୟାଙ୍କର ଲାଇ ଡିଟେକ୍ସନ୍ ଟେଷ୍ଟ କରାଯାଉ ବୋଲି ସେ ଦାବି କରିଛନ୍ତି ପୁତ୍ର ମରିଯାଇଛି ତାଙ୍କୁ ଦାବିପତ୍ର ଦେବା ପାଇଁ ଆମର ପାରଳାଖେମୁଣ୍ଡିର ମୋ ପୁଅ ଏସିଏଫ୍ର ଚାକିରି କରିଥିଲେ ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି ତାଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁର ଦାବି ହେଉଛି ଆମେ ଆଜି ଆସି ପହଞ୍ଚିଛୁ ଖଇରାରେ ଏଇଠି ବେଗୁନିଆରେ ଆମେ ସୌମ୍ୟ ବାବୁଙ୍କ ଘରେ ଆସି ପହଞ୍ଚିଛୁ ଆମର ତଦନ୍ତ ଚାଲୁ ରହିଛି ଆମେ ଆଜି ତାଙ୍କର ମାଇଁ ଏବଂ ମା ଏବଂ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସାଙ୍ଗସାଥି ଯେଉଁମାନେ ବି ଅଛନ୍ତି ସେମାନଙ୍କୁ ପଚରାପଚରି କରିବୁ ତାପରେ ଆମେ କର୍ତ୍ତୃପତା ଯିବୁ ଏବେ ଇଂଲଣ୍ଡରେ ବନ୍ଧା ପଡ଼ିଛି ଦାଦନ ଶବ ନବରଙ୍ଗପୁର ଜିଲ୍ଲା ପାପଡ଼ାହାଣ୍ଡି ବ୍ଲକ ଖଲିଗୁଡ଼ା ଗାଁର ଉରିଓ ରୁପଚାନ୍ଦଙ୍କ ତାମିଲନାଡୁରେ ଅଜଣା ଗାଡ଼ି ଧକ୍କାରେ ମୃତ୍ୟୁ ହୋଇଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଉରିଓଙ୍କ ଶବ ତାମିଲନାଡୁ ସ୍ଥିତ ଅବିନାଶୀ ଗାଁରେ ଏକ ମେଡିକାଲରେ ପଡ଼ି ରହିଛି ମୃତକଙ୍କ ପରିବାର ଅତ୍ୟନ୍ତ ଗରିବ ଶ୍ରେଣୀର ହୋଇଥିବାରୁ ମୃତ ଶରୀରକୁ ଗାଁକୁ ଆଣିବା ତାଙ୍କ ପକ୍ଷରେ ସମ୍ଭବପର ହୋଇପାରିନଥିବା ବେଳେ ଉରିଓ ଯେଉଁ କମ୍ପାନୀରେ କାମ କରୁଥିଲେ ସେହି କମ୍ପାନୀର ମାଲିକ ମୃତକଙ୍କ ପରିବାରକୁ କୌଣସି ସାହାଯ୍ୟ କରିପାରିବେ ନାହିଁ ବୋଲି ହାତ ଟେକି ଦେଇଛନ୍ତି ଅଢ଼େଇ ମାସ ପରେ ସାରା ରାଜ୍ୟରେ ଗଡ଼ିଲା ବସ୍ କଟକଣା କୋହଳ ପରେ ଆଜିଠୁ ସବୁ ରୁଟ୍ରେ ଚଳାଚଳକୁ ମିଳିଛି ଅନୁମତି ଅବଶ୍ୟ ରାଜ୍ୟ ବାହାରକୁ ବସ୍ ଚଳାଚଳ ଉପରେ ଏବେ ବି କଟକଣା ରହିଛି ବସ୍ ଯାତ୍ରୀଙ୍କ ପାଇଁ ମାସ୍କକୁ ବାଧ୍ୟତାମୂଳକ କରାଯାଇଛି ଠିଆ ହୋଇ ଯାତ୍ରା କରିବା ଉପରେ ଲାଗିଛି କଟକଣା ଗତ ଏପ୍ରିଲ 10ରୁ ରାଜ୍ୟ ବାହାରକୁ ଓ ମେ ମାସ 5ରୁ ରାଜ୍ୟ ଭିତରେ ବସ୍ ଚଳାଚଳ ଉପରେ ଲାଗିଥିଲା କଟକଣା ତେବେ ଜୁଲାଇ 1ରୁ ରାଜ୍ୟର 20ଟି ଜିଲ୍ଲାରେ ଏବଂ ପରେ 10 ଜିଲ୍ଲାରେ ବସ୍ ଚଳାଚଳକୁ ସରକାର ଅନୁମତି ଦେଇଛନ୍ତି କୋଭିଡ୍ର ଗାଇଡ୍ଲାଇନ୍ ଅଛି ସେଇ ଅନୁସାରେ ମାନିକି ସବୁ ଚଳୁଛୁ ସବୁ ଯାକ ସ୍ପ୍ରେ ରଖିଛୁ ସାନିଟାଇଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ମାସ୍କ ରଖିଛୁ ପାଖରେ ଏକ୍ସଟ୍ରା କାଳେ କିଏ ନ ଆଣିଥିବ ତେବେ ମାସ୍କ ରଖାଯାଇଛି ସାନିଟାଇଜ୍ କରିବା ପାଇଁ ବି ତାଙ୍କୁ ସ୍ପ୍ରେ ଦିଆହେଇଛି ସେ ଯିଏ ଆସିବ ହାତ ସ୍ପ୍ରେ କରିବ ଭିତରକୁ ଯିବ ସିଟ୍ଟାକୁ ବି ଆମେ କରୁଛୁ ସାନିଟାଇଜ୍ କରୁଛୁ ସେ କୌଣସି ହାଲତରେ ଆମେ ଯେଉଁ ଲୋକ ଯିବେ ତାଙ୍କ ସୁରକ୍ଷା ଏବଂ ଆମର
ଯାତ୍ରୀଙ୍କ ସୁରକ୍ଷା ପ୍ଲସ୍ ଆମର ଯେଉଁ ଅଛନ୍ତି କ୍ରିଉ ମେମ୍ବର୍ସ ବା ଆମର ଡ୍ରାଇଭର କଣ୍ଡକ୍ଟର ହେଲ୍ପରଙ୍କ ସୁରକ୍ଷା ପାଇଁ ଆମେ ସବୁ ପ୍ରକାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରୁଛୁ ଏବଂ ଏକ୍ସଟ୍ରା ମାସ୍କ ବି ରଖିଛୁ ଯଦି କୌଣସି ଲୋକ ମାସ୍କ ନ ଆଣି ଭୁଲି ଯାଇଥିବ ଏବଂ ଗାଡ଼ିରେ ଇନ୍ଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ ଦିଆହେଇଛି ଡ୍ରାଇଭର କଣ୍ଡକ୍ଟରକୁ ଯଦି କୌଣସି ଲୋକ ମାସ୍କ ଗାଡ଼ି ଭିତରେ ଓହ୍ଲେଇ ଦିଏ କି ଖୋଲିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରେ ତାହେଲେ ଇମିଡିଏଟ୍ ଗାଡ଼ିରୁ ଓହ୍ଲେଇ ଦେବ କାରଣ ସେ କାହା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଇନ୍ଫେକ୍ସନ୍ କରିଦେବ ତେଣୁ କାହାକୁ ବିନା ମାସ୍କ ଛଡ଼ା ହେବନି। राज्यरे अघोषित विद्युत काट सह दरवृद्धि नहीं साधारण जनता मुंडरे पड़ी चड़क यार प्रतिबाद रे आंदोलन को ओल्लाई राज्य बीजेपी सबु जिले में विक्षोभ प्रतिबाद करुछि दल राज्यवासी को भुआ बुलाई विद्युत कंपनी मनइच्छा बिजुली काट करुछंती तासह कोरोना काल रे लोकों ऊपर विद्युत दर वृद्धि लदि दिया जाउथबा अभियोग करिछि बीजेपी गत छ मास भितरे ओआरसी विद्युत दर रे यूनिट पिछा 50 पैसा वृद्धि करिछि एबले निष्पत्ति जोगु कोरोना रो दुस्थिति समय रे साधारण लोकों को झटका लागिछि। मो साइकिल को नहीं राज्य सरकार को बीजेपी टार्गेट कबाड़ी खाना रे खत खाउछि साइकिल दूरदृष्टिहीन योजना करी टंका लुटिने मालामाल हेउछंती किछि दलाल जनतांक टिकस रे एभली अपव्यवहार को बीजेपी निंदा करिछि 25,000 टंकारे किना जाइथिबा साइकिल को मात्र 500 टंकारे बिक्री करा जाइछि जहाँको तीव्र विरोध करुछि बीजेपी सरकारंक दुर्नीति विरोध रे शिशुभवन छक निकटरे भुवनेश्वर जिला बीजेपी पक्षरु विक्षोभ प्रदर्शन करा जाइछि। केन्दुझर जिला भुईया जुआंग पीढ़ वनांचल अंतर्गत रब गां निकटरे दुईट हाथी मृतदेह ठाब हो 8 दिन पूर्व हाथी पल गांव में चलप्रचल होते तेज आज दुईट हाथी मृत्यु होता नहीं सूचना मिली खबर पाई वन विभाग घटनास्थल में पहुंची हाथी मृत्यु खबर पाई केन्दुझर वनखंड अधिकारी स्वयं मल्लिक आंचलिक मुख्य वन संरक्षक अरुण कुमार मिश्र घटनास्थल में पहुंचे मेसेज से पाइले जे कुशकला बीट रे सुआकटी सेक्शन दुटा एलिफेंट रो डेड बॉडी डिटेक्ट हो तो तुरंत से आसिकी लोकेट करले एवं तापर आम टू एसर्टेन द एक्जाक्ट कॉज ऑफ डेथ आम वेटनरी टीम कॉन्स्टिट्यूट करी दे आर ऑन द जॉब टू एसर्टेन द एक्जाक्ट कॉज ऑफ डेथ आफ्टर कंडक्टिंग ए पोस्टमार्टम रिपोर्ट। बुर्ला टीपीडब्ल्यूओडीएल सीईओ कार्यालय बीजेपी आंदोलन बुर्ला मुख्यालय में आज धारणा देछि बीजेपी राज्य में तथा संबलपुर जिला एवं सहर में चलता विद्युत काट अहेतुक दर वृद्धि विद्युत विभाग मनमुखी कार्य विरोध में आंदोलन को ओल्लाई बीजेपी तेज प्रतिवाद पर राज्यपाल उद्देश्य एक दावीपत्र प्रदान कर दल एक कार्यालय में रेंगाली विधायक नाउरी नायक पूर्वतन विधायक रवि नायक जिला बीजेपी सभापति गिरीश पटेल प्रमुख उपस्थित थे। राज्य सरकार जो टाटा कंपनी सांगे मिसी तांकोटो भित्रिया हाथ गुंजा नहीं लोक मान जो शुल्क बढ़ेबार प्रयास करें विरोध करुच्छू तेनाली महामहिम राज्यपाल को हस्तक्षेप करने दाबी करुच्छू बाकी अन्य विषय जो रहा अघोषित बिजुली काट होती ट्रांसफर्मर पोड़गले दिन दिन धरिक मिलूना मस मस धरिक मिलूना कि आज बहुत बकया पैसा जो एरियर ना आज लोक अत्याचार कर विचार करा जाऊ जेन बिना सेवारे टिकस अधिका बढ़ी ओडिशा सरकार और जो कंपनी मिलित मधुचंद्रिका रे ताकू बंद करा जाऊ एवं जेन अघोषित विद्युत काट हो वर्षा दिन में जी आज अवस्था प्रत्येक दिन 7 घंटा 8 घंटा विद्युत काट हो सहर मानक गाँव रे तो आहरी अधिका तो विद्युत काट बंद करा जाऊ। और अभी हम लोगों को एक ज्ञापन दिया गया है बीजेपी द्वारा विधायक की तरफ से उसमें कुछ ऐसे तथ्य मेंशन किए गए हैं जो कि हमसे संबंधित हैं हम उसमें एक बार देख करके और अपने स्तर पर जो उचित कार्रवाई होगी वो करेंगे। कॉम्बिंग ऑपरेशन जाइथिबा समय रे देह असुस्थता हेबा कारण रो बीएसएफ जवान को मृत्यु कालीमेला ब्लॉक अंतर्गत चिंतेलवाड़ा कैंप जवान माने कॉम्बिंग ऑपरेशन को जाइथिबा समय रे शरीर असुस्थ हेबारो जवान को मृत्यु होइथिबा जाना पड़िछि मिलिथिबा सूचना अनुसार जवान जनकर देह असुस्थ हेउथिबा अनुभव करबा सह अन्य साथी को जणाइथिले एहा जानिबा परे बीएसएफ साथी माने तांको एम्बुलेंस रे जोरा कालीमेला गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र को आनी तेरे सेठे डाक्टर परीक्षा निरीक्षा करी तांको मृत घोषणा करते मृत जवान जनक हेले बाटालियन 88 बीएसएफ कनेस्टेबल जितेन्द्र सिंह तांको घर राजस्थान बोली जनापड़।
पुणि घरोई हॉस्पिटल रो दादागिरी 1.5 लाख टंका पाई बंधा पड़ी शब टंका दिया जाई नथिबारु 18 वर्षीय बालक सुभाष नायकर शब बंधा पड़ी नीलाचल हॉस्पिटल रे 1.5 लाख टंका न देले शब न देबाकु जिद धरी बसछंती हॉस्पिटल कर्मचारी मुटा सबोटि लेकि वो अवश्य मेडिसिन पत्र किनली आ वो पखर पैसा नै एटि मो हॉस्पिटल रे मो पोलिटी डेथ हे गेला कोई भी बर्तन नेबी तक केमी नापी कहला बेलू से कहते हैं तुमको हैंडओवर कराबन आ तुमको जो दिव डीएमसी की आम कहीकि देबू देबू जो आम पेमेंटा नदे आम देवी कमी से कथा कहीक मत मना कर मो पु को ये नेबी केमी मो पाखे गोटे पैसा नहीं 22 मास दरमा पाने आम से सब बांधे रही कौट 1.5 लाख टाँग आणवि ना मो पु को लेकिन जी एटी मत सा टीकाकरण को बीएमसी अंचल में व्यापक कर 16 लक्ष अधिक लोक टीका दी वर्तमान कोरोना जदिओ नियंत्रण में अच्छी संपूर्ण शेष होना एवं प्रति घरे और परिवार रे टीका नहीं नथिबा व्यक्ति अछंती भुवनेश्वर संक्रमितों संख्या ह्रास पाउछि वर्तमान एठारे प्लाटू स्टेज रे संक्रमण रही सचेतन और सतर्क रही बीएमसी कमिश्नर संजय सिंह गोटे समय थिला जिते बड़े आमे एठी हजार हजार रु ऊर्ध केस आमे पाउथिले वर्तमान 300 पाखापाखी आमे केस पाउछु किंतु गोटे जिनस सत्य जे आमर किछि दिन हेला प्लाटू हो जाइछि अराउंड 300 प्लाटू हो जाइछि एवं जो संक्रमण रो खसिबार हार बहुत कम अछि सेटा गोटे आम पाई निश्चित भाव रे चिंतार विषय अछि किंतु आपण देखिबे कि वर्तमान भुवनेश्वर रे आमर वैक्सीनेशन आम 2 मास हेला बहुत जोर शोर रे आम करथिलु जोरदार भाव रे करथिलु राज्य सरकार आमको वैक्सीन जोगाई देथिले एवं आम प्राय 16 लक्ष डोज आम एडमिनिस्टर कर सारी जो भितर कि 6 लक्ष ऊर्धर आम सेकेंड डोज दे सारी आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा संभावना रही कंधमाल नयागढ़ गंजाम गजपति केन्दुझर मयूरभंज आदि जिले में प्रबल वर्षा होवार संभावना रही बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर पुरी खोर्धा नयागढ़ गंजाम गजपति केन्दुझर मयूरभंज अनुगुल ढेंकानाल बौद्ध कंधमाल रायगढ़ कोरापुट और मलकानगि आदि जिला को येलो वार्निंग जारी कर नॉर्थ इंटीरियर विशाखा डिस्ट्रिक्ट में मेनी प्लेसेस में कई स्थानों पर हल्का से मध्यम बारिश साउथ इंटीरियर में फ्यू प्लेसेस में कुछ कुछ स्थानों पर कोस्टल उड़ीसा में एक दो जगह करके आइसोलेटेड में हल्का से मध्यम बारिश हुआ है एक जगह में हैवी रेनफॉल हुआ संबलपुर डिस्ट्रिक्ट में संबलपुर में 80.2 मिलीमीटर अभी मानसून ट्रॉफ हमारा राजस्थान से मणिपुर तक जा रहा है ईस्टर्न एंड हमारा ईस्टर्न एंड जो बिहार एंड वेस्ट बंगाल तक जा रहा है तो नॉर्थवर्ड लोकेशंस में है।